हाय दोस्तों, देखिए आज हम अपने घर पे आए हुए हैं, यानी कि हम अपने मम्मी पापा के घर पे हैं। और मैं मेरे दोनों बच्चे आए हुए हैं घूमने के लिए, क्योंकि छुट्टी पड़ चुकी है अभी स्कूल की। तो बच्चे कहने लगे कि मम्मी चलो अब जो है हम घर पे चल रहे हैं, मामा जी के यहाँ पर हमें लेके चलो। तो मैंने कहा चलो बच्चों, चलो घूम के आएंगे मामा के यहाँ पर। तो उस दिन से मैं आई हूँ, तो मैं अब शॉर्ट वीडियो नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि फ़ोन मेरे पास नहीं रहता, बच्चों के पास रहता है। वो हर समय अपने साथ रखते हैं फ़ोन और मुझे देते नहीं हैं, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाई। तो आज मैं मौसम जो है ख़राब हो गया है, बारिश हो रही है सुबह से, तो मैंने कहा कि बच्चे चलो आज मुझे फ़ोन दो, मैं भी अपनी कोई वीडियो डालती हूँ, ब्लॉग वीडियो डाल रही हूँ। तो मैं लेकर आई हूँ उनसे फ़ोन। तो बताओ, आप कुछ सुनना चाहेंगे तो मैं आपको एक अच्छा सा गाना सुना दूँ। चलो। रोके जमाना